पेट्रोल लेने के लिए आए हुए हैं। देखिए आज इसका पकड़ते हैं चोरी। पेट्रोल नहीं दे रहा था, देखिए बोले आप वीडियो बनाएंगे, देने लगा। देखिए काट रहा है। तो आज नीतीश कुमार आने वाला है, उसी का पूरा फल का जाम लग रहा है। गाइस हम लोग देखिए ये कहाँ आ गए हमको कुछ पता नहीं है। ये जो है ये हमको बुतला दिया है, हमको कुछ पता नहीं ये कौन सा जगह है, कहाँ पे आ गए हैं। हाँ की कर गए दोस्तों। गाड़ी का इंजेक्शन खराब दे रही है और वेट करने के लिए हम लोग को बोला है। रात 5 बजे तक में गाड़ी मिलेगा, तो यहाँ पे वेट कर रहा हूँ। इधर सर्विस सेंटर है, पूरा रूम होगा, यहाँ पे वेटिंग एरिया है। गाड़ी को नया गाड़ी वाश हो के आ गया है, गाड़ी वाश हो गया है, अब जाएगा अंदर।
कैफे मेसी और ये कोशिका सर्विस सेंटर। कोशिका सर्विस सेंटर है और यहाँ पे अपना बाइक खड़ा हुआ है, वॉश हो गया है। अब थोड़ा देर में अंदर जाएगा, उसके बाद सर्विस होगा इसका। उधर ट्रैक्टर का है और ये लाइन बाजार बस स्टैंड है। लाइन बाजार में पूर्णिया का बस स्टैंड है। तो इधर दुकान है, अपना गाड़ी हो रहा है। फुल्ली सर्विस हो रहा है, चेंज हो रहा है। हो गया था उसी का लिमिट ठीक करवाने के लिए। साथ में 550 लग गया इसी में, नहीं तो चेंज करने में 2000 लगता। लेके जा रहे हैं, पहुंच गया है शोरूम पे, जा रहे हैं देखने मिस्त्री को करेगा। फुल सर्विस हो रहा है, इंजन का क्लच का काम हो रहा है। क्या हुआ, शाम में गाड़ी वापस आया। अभी टेस्ट करते हैं, उसके बाद